हेलो फ्रेंड्स, वेलकम टू माय चैनल। आज हम देखेंगे कि सर्दी खांसी के लिए न्यूबॉर्न बेबीज के लिए कुछ घरेलू नुस्खे। जैसे कि आप जानते हैं अभी ठंड का सीजन आ गया है और न्यूबॉर्न बेबीज के लिए तो हर दिन एक नया दिन है और हर मौसम नया मौसम है और वो इतने सेंसिटिव होते हैं कि उनके लिए हम लोग बाजार की दवाइयाँ भी यूज़ नहीं कर सकते। तो उनके लिए बेटर है कि शुरू में हम थोड़ा केयर करें, उनको घर पे ही इलाज दें और अगर ज़्यादा हो जाता है तो डॉक्टर के पास ही जाना ठीक है। तो आइए हम देखते हैं कि कुछ होममेड रेमेडीज फॉर कफ एंड कोल्ड। सबसे पहला और सबसे कारगर उपाय है ब्रेस्ट फीडिंग। क्योंकि बेबीज बहुत सेंसिटिव होते हैं, उनकी इम्यूनिटी पावर बहुत कम होती है, तो ब्रेस्ट मिल्क ऐसी चीज़ है जो एंटीबायोटिक्स का काम करती है बेबीज के लिए। तो जितना हो सके आप उनको ब्रेस्ट मिल्क दीजिए, ज़्यादा से ज़्यादा फीड करिए, उनका टाइम टेबल भुला के उनको जब भी वो डिमांड करे उनको ब्रेस्ट फीड कीजिए, क्योंकि ये सबसे इम्पॉर्टेंट और सबसे कारगर उपाय है बेबी की इम्यूनिटी सिस्टम बढ़ाने के लिए और उनकी जो छोटी मोटी कफ और कुछ इनको ये हो जाता है, सर्दी जुकाम हो जाता है, उसके लिए। दूसरा है अजवाइन। अजवाइन आप जैसे कि जानते हैं कि एंटीबायोटिक का भी काम करता है और ये थोड़ा गर्म होता है, तो अजवाइन को थोड़ा पहले सेक ले और उसके बाद में अजवाइन एक पोटली में भर के बेबी के चेस्ट पे रख दे और उसे हमेशा रखे रहे। मतलब एक पहले उसको थोड़ा बनियान जैसा कोई कपड़ा मतलब या फिर एक छोटा सा ड्रेस पहना के उसके ऊपर और ऊपर से स्वेटर करके ढक दे, तो वो रात भर में या फिर दिन में भी अच्छे से मतलब बेबी का मतलब वो सिका जाएगा, चेस्ट सिकी जाएगी और उससे उसका जो कफ है वो निकल जाएगा। तो अजवाइन की पोटली ये बहुत ही कारगर उपाय है और बहुत ही अच्छा उपाय है। इसके अलावा अजवाइन आप इसको सेक के पोटली में डाल के आप बेबी को सेक भी सकते हैं, उसकी चेस्ट, उसकी पीठ को सेक सकते हैं और उसके पैरों को सेक सकते हैं। तो अजवाइन की पोटली भी एक ये उपाय है। इसके बाद है लहसुन। लहसुन भी एंटीबैक्टीरियल है और लहसुन को आप ऐसे यूज़ कर सकते हैं कि लहसुन की 5-6 कलियां आप लीजिए और उसे एक धागे में पिरो के बेबी के गले में बांध लें या उसके छाती के पास रहे, ताकि उसकी स्मेल बेबी के नाक में जाए और उसका नाक खुल जाए और इससे बहुत जल्दी मतलब असर पड़ता है, बेबी की सर्दी बहुत जल्दी ठीक हो जाती है। इसके बाद है मस्टर्ड ऑयल। आपको मस्टर्ड ऑयल जैसे गर्म होता है तो इसे बेबी को हल्का हल्का मसाज करने से मस्टर्ड ऑयल से भी ये बेबी की सर्दी बहुत जल्दी ठीक हो जाती है। इसके लिए आपको क्या करना होगा, थोड़ा सा मस्टर्ड ऑयल लेके उसको गर्म करना है, उसके बाद में उसमें थोड़े गार्लिक डालने हैं, लहसुन डालना है थोड़ा, उसको थोड़ा ब्राउनिश हो जाए फिर उसमें थोड़ा सा अजवाइन डाल दीजिए और फिर ये सारा चीज़ थोड़ा हल्का गर्म कीजिए, ज़्यादा गर्म मत कीजिए। थोड़ा ठंडा होने के बाद मतलब थोड़ा हल्का हल्का जब गर्म रहे वो टाइम पे बेबी को उसके छाती पे, पेट पे, बैक पे उसका मसाज दीजिए, उसके हाथों में, तलवों में, पैरों में उसको मसाज दीजिए और उसको पूरी तरीके से ढक कर सुलाइए। उसको थोड़ी भी हवा नहीं लगनी चाहिए, थोड़ी भी ठंड नहीं लगनी चाहिए। आप चाहे तो फैन ऑफ रखिए आधा या 1 घंटे के लिए, उसके बाद में उसकी सर्दी पूरी तरह से ठीक हो जाएगी। इसके बाद है नारियल तेल और तुलसी। जब हम क्या करते हैं, बेबी को मसाज करते हैं नारियल के तेल से, कोकोनट ऑयल से हम मसाज करते हैं, वो टाइम पे नारियल का तेल थोड़ा सा गरम कर लीजिए और उसमें तुलसी के जो पत्ते हैं उसको क्रश करके उसमें डाल दीजिए और उसके बाद में ये तेल मतलब तुलसी का अर्क कोकोनट ऑयल में उतर जाएगा और ये तेल से बेबी को मसाज कीजिए। तो तुलसी थोड़ा गर्म होता है तो इस वजह से भी बेबी को फायदा होगा। इसके कोई साइड इफेक्ट नहीं होते, तो ये यूज करने में कोई प्रॉब्लम नहीं है।
उसके बाद है स्टीम लेना, मतलब जो हम हमेशा यूज़ करते हैं। बस बेबी को उसके गर्म पानी के पास में नहीं जाने देना है, थोड़ा दूर से ही बेबी को स्टीम लेनी है, हमारे पास उसको रखना है, थोड़ा केयरफुल रहना है। और अगर आप चाहे तो बाथरूम में शॉवर ऑन करके रख सकते हैं और बाथरूम पूरा पैक करके रखिए, और उसके बाद बेबी को अंदर लेके जाइए तो उसको उसमें भी स्टीम मिल जाएगी। तो ये भी बहुत अच्छा और सबसे अच्छा उपाय है। इसके अलावा आप बेबी को सेक भी दे सकते हैं। आपको करना ये है कि एक तो प्रेस पे या फिर हॉट वाटर बैग पे एक कपड़ा रखना है और उस कपड़े को उस कपड़े से अपने हाथ को गर्म करना है और अपने हाथ से बेबी को सेक देना है, क्योंकि बेबी की त्वचा बहुत सेंसिटिव और बहुत नाजुक होती है। तो अपने हाथ से उसको सेक देना है, वो भी ज़्यादा गर्म नहीं होना चाहिए, हल्का हल्का सेक देंगे तो भी उसको थोड़ा सा रिलीफ मिलेगा, उसका जो कफ जमा हुआ है, म्यूकस है, वो सब निकल जाएगा। तो सेक देना भी एक बहुत अच्छा उपाय है। इसके बाद है केसर। केसर तो आप जानते हैं ये गर्म होता है, तो बड़े तो दूध में मिलाकर केसर पी सकते हैं, लेकिन न्यूबॉर्न बेबी को हम दूध में मिलाकर केसर तो नहीं दे सकते। तो केसर का आप पेस्ट बना लीजिए और बेबी के माथे पे और छाती पे उसे लगाइए, और आप मतलब सर्दी ठीक होने तक ये हमेशा भी यूज कर सकते हैं। इसके बाद आप बेबी को धूनी दे सकते हैं। धूनी एक बहुत ही ट्रेडिशनल वे है हमारे यहाँ पे, जो जब बेबी को मालिश वगैरह करते हैं उसके बाद में, मसाज के बाद बेबी को धूनी देते हैं। धूनी में हमें क्या करना है, थोड़ा एक तवे पे तवा गरम करना है और उस पर थोड़ा सा रांग भाड़ का पाला, लहसुन के छिलके, हल्दी, अजवाइन, ये सारी चीज़ें गरम करनी है। उससे जो धुआं उठता है वो बहुत अच्छा होता है बेबी के कफ एंड कोल्ड के लिए। बस उसको बेबी को थोड़ा केयरफुली हैंडल करना है, उसके पास नहीं लेके जाना है क्योंकि वो थोड़ा इरिटेट हो सकता है बेबी को। और तो उसको दूर से ही बेबी को जो भी उसमें से जो धुआं उठता है वो थोड़ा बेबी की तरफ अगर हम उस धुएं को मोड़ दें तो उससे भी बेबी को बहुत फर्क पड़ सकता है। और उसके बाद में सच मानिए बेबी बहुत अच्छी नींद में सोता है। बस आपको इतना करना है कि जब भी आप उसको धूनी दे उसके बाद बेबी को एकदम हवा नहीं लगनी चाहिए, उसको एकदम लपेट के रखे कपड़े में या फिर उसे गर्म कपड़े पहना दे, और उसके बाद में फिर वो आराम की नींद सोएगा और काफी घंटों तक सोएगा। हम सर्दी के टाइम पे विक्स तो हमेशा यूज़ करते हैं, लेकिन बड़ों का विक्स बेबीज़ के लिए नहीं होता। वो थोड़ा सा वो स्किन के लिए भी थोड़ा इरिटेटिंग होता है और बेबी के रेस्पिरेटरी सिस्टम को भी थोड़ा हार्म कर सकता है, क्योंकि वो बहुत ज़्यादा हार्श होता है। तो इसलिए अभी आजकल मार्केट में आया है बेबी विक्स करके भी आया है, तो आप वो यूज़ कर सकते हैं। और लेकिन वो भी बेबी जो 3 या 4 महीने से बड़े हो उनके लिए ही यूज़ कीजिए, और उनको डायरेक्ट स्किन पे अप्लाई करना मेरे ओपिनियन में तो भी ठीक नहीं है। बस उनको थोड़ा सा आजू बाजू में विक्स की स्मेल आए ऐसे ऐसा एक रुमाल उनके पास रख सकते हैं जहाँ पे बेबी सोता है, तो उसकी स्मेल से भी उसकी नाक खुल जाएगी। इसके अलावा बेबी को तुरंत रिलीफ मिलने के लिए नेज़ल ड्रॉप आप यूज़ कर सकते हैं। सलाइन ड्रॉप्स जो होते हैं, ये इस तरह की एक बॉटल मिलती है, किसी भी केमिस्ट के यहाँ पे मिल जाएगी ये बॉटल। तो इसको आप बेबी के नाक में 2 बूंद डाल सकते हैं। इसमें सिर्फ नमक का पानी होता है, तो ये सेफ है। इसको ब्रेस्ट फीड करने से पहले 2 बूंद डाल दीजिए ताकि वो ब्रेस्ट फीड करते टाइम उसको ज़्यादा तकलीफ ना हो, और सोने से पहले मतलब आप उसके नाक में डाल देंगे तो उसके नाक खुल जाएगी। तो ये भी आप यूज़ कर सकते हैं, और ये होनी चाहिए एक बॉटल तो भी आपके पास। हमेशा याद रखिए कि जब भी बेबी को सर्दी हो या फिर उसका नाक बंद हो तो उसे एकदम फ्लैट सरफेस पे मत सुलाइए, उसका सिर थोड़ा सा ऊपर करके एटलीस्ट 30 डिग्री थोड़ा सा ऊपर करके उसे सुलाइए। क्योंकि जब हमें भी जब सर्दी होती है तो हम ऐसे सीधे लेट जाए तो हमें सांस लेने में तकलीफ होती है, तो उसे जब भी सोए वो तो थोड़ा सा उसकी गर्दन ऊंची हो, इतना ध्यान रखिए ताकि उसे सांस लेने में तकलीफ ना हो। तो ये एक चीज़ बहुत इम्पॉर्टेंट है, छोटी सी है लेकिन इम्पॉर्टेंट है।
और इसके बाद में सबसे इम्पॉर्टेंट चीज़ ये है कि बेबी को ज़्यादा से ज़्यादा रेस्ट दे, उसको ज़्यादा से ज़्यादा सुलाए। वो मतलब बार बार वो पॉटी वगैरह करता है तो उसे हमेशा दिन भर भी आप डायपर में रखिए, लेकिन उसकी नींद अच्छी हो तो उसकी इम्यूनिटी ज़्यादा बढ़ेगी। तो उसका ध्यान रखिए कि उसे थोड़ी सी ज़्यादा नींद भी लेता है तो कोई प्रॉब्लम नहीं है, उसको नींद लेने दें, ताकि रेस्ट करेगा तो बेबी जल्दी से जल्दी ठीक हो जाएगा। तो ये थे कुछ घरेलू उपाय न्यूबॉर्न बेबीज़ के लिए, जो जिसकी वजह से हम उनकी सर्दी जुकाम को झटपट इलाज कर सकते हैं। अगर आपको मेरा वीडियो पसंद आया हो तो लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और सब्सक्राइब कीजिए। थैंक यू।